हाय गाइस, मैं हूं संतोष। आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे इंटरलॉकिंग इलेक्ट्रिकल सिस्टम कैसे वायरिंग करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे हम एक नोटबुक के ऊपर डायग्राम के जरिए समझेंगे और इंटरलॉकिंग वायरिंग कैसे करते हैं। दोस्तों, हम वीडियो में जाते हैं और शुरू करते हैं हम इंटरलॉकिंग वायरिंग कैसे करते हैं। गाइस, आज हम जानेंगे इंटरलॉकिंग इलेक्ट्रिकल सिस्टम वायरिंग कैसे करते हैं, वो भी एक नोटबुक के ऊपर। दोस्तों, इंटरलॉकिंग वायरिंग करने में क्या क्या कंपोनेंट की ज़रूरत पड़ता है आपको मैं पहले बता रहा हूँ, और भी एक नोटबुक के ऊपर हम डायग्राम के जरिए समझेंगे। यहाँ से पहले से बता रहा हूँ, ए एमसीबी है, सिंगल पोल एमसीबी, न्यूट्रल टर्मिनल, एनसी पुश बुताम, एनओ पुश बुताम, ये भी एनओ पुश बुताम है, और 3 पोल पावर कंडक्टर, ये एनओ एडन ब्लॉक, एनसी एडन ब्लॉक, ये भी 3 पोल पावर कंडक्टर, एनओ एडन ब्लॉक, एनसी एडन ब्लॉक, और ये A1 A2 कॉइल वोल्टेज है, ये भी कॉइल वोल्टेज है। दोस्तों, हम कैसे वायरिंग करते हैं आपको पहले बता रहे हैं। दोस्तों, हम पहले फेज से शुरू करते हैं। दोस्तों, एक एमसीबी है, यहाँ से हम 220 वोल्ट हम प्रोवाइड करेंगे। यहाँ से पहले से 220 वोल्ट प्रोवाइड है। हम कैसे वायरिंग करते हैं आपको पहले बता रहे हैं। दोस्तों, यहाँ से पहले हम वायरिंग कर लेते हैं। एमसीबी से ये एनसी पुश बुताम में ऐसे वायरिंग कर लेना है, प्रोवाइड कर लेना है। दोस्तों, यहीं से पहले हम एनसी बुताम से एनओ पुश बुताम का ये टर्मिनल और ए टर्मिनल में हम पहले प्रोवाइड कर लेते हैं, फेज वायरिंग कर लेते हैं। ये कलर कोडिंग में वायरिंग कर रहे हैं। ये फेज वायरिंग कर लिए हैं। दोस्तों, हम तो फेज वायरिंग कर लिए हैं। दोस्तों, क्या कर रहे हैं दोस्तों, ये एनओ पुश बुताम से ये कॉन्टैक्टर को, ये नंबर 1 कॉन्टैक्टर को ऑन करना है, और ये नंबर 2 कॉन्टैक्टर को इस टर्मिनल से हम इस एनओ पुश बुताम से हम ऑन करेंगे। दोस्तों, क्या करना है, फेज की वायरिंग कर लिए हैं। ये एनओ पुश बुताम दबाने से दोस्तों हमारा ये कॉन्टैक्टर ऑन होगा, ऐसे वायरिंग करना है। दोस्तों, हम ये टर्मिनल से ऐसा उठा लेना है, और आपको मैं बता रहा हूँ कैसे वायरिंग करना है। ये इंटरलॉकिंग का वायरिंग करना है, कैसे करते हैं आपको बताऊंगा अच्छा से। यहीं से ऐसा कनेक्ट कर लेना है, और यहीं से कहाँ पर जुड़ना है आपको मैं बताऊंगा। आप वीडियो में बने रहना, वीडियो को बीच में स्किप ना कीजिए, ताकि आप पूरी वॉच कीजिए, तब आपको पता चलेगा हम इंटरलॉकिंग वायरिंग कैसे करते हैं। ये कनेक्ट कर लेंगे। यहीं से हमारा ये एडन ब्लॉक है, एनो कॉन्टैक्ट में, उसमें हम कनेक्ट कर लेंगे ऐसा। टर्मिनल में ऐसा लगा लेना है। यहीं से क्या करना है दोस्तों आपको मैं बता रहा हूँ। यहीं से कनेक्ट कर लेना है, और ये कॉन्टैक्टर का, पावर कॉन्टैक्ट का A1 टर्मिनल में हम फेस प्रोवाइड कर लेना है। ऐसा फेस प्रोवाइड कर लेना है।
दोस्तों हम A1 में हम अन्नो पुश बटन दबाने से हमारा करंट यहीं तक आ जाएगा। जैसे दबाएंगे तो एक बार ऑन हो जाएगा और बंद हो जाएगा कंडक्टर। ऐसे वायरिंग किए हैं हम। होल्डिंग सिस्टम आपको कैसे होल्डिंग करते हैं उसके बारे में हम बताएंगे। न्यूट्रल का भी वायरिंग नहीं किए हैं। न्यूट्रल जब वायरिंग करेंगे तब जाके हम इसको दबाएंगे तो हमारा ये कंडक्टर एक बार ऑन होकर बंद हो जाएगा। फिर ऐसे वायरिंग। दोस्तों ये अनो पुश बुताम से दोस्तों हम इस कंडक्टर को ऑन करेंगे। ये अनो पुश बुताम से इस कंडक्टर को ऑन करेंगे। ऐसे वायरिंग करेंगे कर रहे हैं। दोस्तों क्या करना है, यहीं से ये अनो पुश बुताम का इस टर्मिनल से दोस्तों एक वायर को ऐसा आपस में उठा लेना है, ऐसा कनेक्ट कर लेना है। ये यहीं से कनेक्ट कर लेना है। दोस्तों ये एनसी पुश बुताम है। एनसी पुश बुताम में ऐसा कनेक्ट कर लेना है एडन ब्लॉक में। और दूसरी ये टर्मिनल से एडन ब्लॉक से ऐसा एक वायर को A1 टर्मिनल में हम डाल लेना है। कैसे कनेक्ट करते हैं आपको मैं बता रहा हूँ। यहीं से A1 कॉइल में ऐसा प्रोवाइड कर लेना है। दोस्तों हम ये अन्नो पुश बुताम से दोस्तों ऊपर टर्मिनल से लाकर हम एनसी एडन ब्लॉक से दोस्तों यहीं से लाकर ये कॉन्ट्रैक्टर का A1 कॉइल में हम इसको प्रोवाइड कर दिए हैं। दोस्तों हम अभी न्यूट्रल का वायरिंग कर लेते हैं। ये A2 और A2 में हम न्यूट्रल का प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों ये लाइव वायर है, ये MCB है, सिंगल पोल MCB। यहीं से हम फेस प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर ये टर्मिनल ब्लॉक है, न्यूट्रल टर्मिनल है। यहीं से हम A2 और A2 में हम न्यूट्रल की वायरिंग कर लेते हैं। दोस्तों न्यूट्रल का वायरिंग कर लेते हैं। कैसे वायरिंग करते हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं अच्छा से। यहीं से हम न्यूट्रल कनेक्ट कर लेते हैं। ऐसा न्यूट्रल पूरा कनेक्ट कर लेते हैं। ऐसा न्यूट्रल कनेक्ट कर लेते हैं। हम कहाँ कौन कौन सा टर्मिनल में कनेक्ट करना है आपको मैं पहले बताया हूँ। दोस्तों यहीं से हम ये कंडक्टर का एक्जेली कॉइल A2 में कनेक्ट कर लेना है। आपको मैं पहले बताया हूँ। A1 हमारा लाइव वायर दिए हैं और A2 में हम न्यूट्रल का प्रोवाइड कर लेना है। A2 में हम न्यूट्रल की प्रोवाइड ऐसे कर लेना है और यहीं से भी हम न्यूट्रल प्रोवाइड कर देते हैं। यहीं से न्यूट्रल प्रोवाइड ऑलरेडी हम कर दिए हैं। दोस्तों जितना भी लाइव का वायरिंग करना था वायरिंग कंप्लीट हो गया है। दोस्तों हम होल्डिंग कैसे करते हैं, मतलब एक बार ये अन्नो कॉन्टैक्ट है, हम एक बार दबाएंगे तो हमारा ये कॉन्टैक्ट है एक बार जैसा ऑन हो जाएगा और बंद हो जाएगा। मतलब हम जैसे दबाएंगे तो हमारा एवरी मोमेंट मतलब एनी मोमेंट ऑन में नहीं रहेगा, क्योंकि हम होल्डिंग कॉन्टैक्ट नहीं दिए हैं। आपको वायरिंग बाद में समझाता हूँ। दोस्तों ये अन्नो कॉन्टैक्ट है। हम अन्नो कॉन्टैक्ट कैसे वायरिंग करते हैं, यहीं से होल्डिंग में हम ये येलो वायर येलो कलर कोडिंग यूज में लेते हैं।
दोस्तों यहीं से हम ये अनसी स्विच का ये हम ऑपोजिट साइड में जहाँ से हमारा लाइव वायर आ रहा है उस साइड में हम इनपुट साइड में हम देना है। आउटपुट से हम A1 कॉइल में दिए हैं, इनपुट साइड से हम डायरेक्ट अन्नो पुश बुताम में हम प्रोवाइड करना है। अन्नो से अन्नो में ले लेना है। दोस्तों हम इस टर्मिनल में हम लाइव वायर को दे दिए हैं। इस टर्मिनल दूसरी वायर से हम A1 में प्रोवाइड कर लेना है लाइव वायर को, ऐसा। यहीं से कॉन्टैक्ट कर लेना है। होल्डिंग का वायरिंग कर लिए हैं, ये भी ऐसा ही वायरिंग कर लेना है। दोस्तों हम यहीं से हम कनेक्ट कर लेते हैं इसमें से, और यहीं से हम A2 में ऐसा कनेक्ट कर लेना है। दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा वायरिंग समझा रहा हूँ दोस्तों, कैसा करना है। दोस्तों पहले हम एमसीबी से हम अंसी पुश बुताम में हम इस टर्मिनल से हम दूसरी टर्मिनल से हम अन्नो पुश बुताम दो अन्नो पुश बुताम की इस टर्मिनल में हम सीरीज कनेक्शन कर लेना है। दोस्तों क्या करना है, हम दूसरी अन्नो पुश बुताम से दोस्तों हम लाकर ये अंसी पुश बुताम की इस टर्मिनल से देकर दूसरी टर्मिनल से दोस्तों हम ये नंबर 1 पावर कॉन्टैक्टर के ये टर्मिनल में हम एक वायर को प्रोवाइड कर लेना है, लाइव वायर को। और दोस्तों यहीं से हम लाइव एक बार हम जैसे दबाएंगे तो हमारा क्या है दोस्तों, यहीं से हमारा करंट ऐसा फ्लो होकर अंशी का मतलब नॉर्मली क्लोज, यहीं से जब दबा देंगे तो हमारा करंट यहाँ आता रहेगा। ऐसा आकर हमारा A1 कॉइल में कॉइल वोल्टेज मिलता रहेगा, यहाँ लाइव वायर मिल जाएगा। जैसा हमारा कॉन्टैक्टर ऑन हो गया तो दोस्तों क्या है, जैसा ऑन हो जाएगा तो दोस्तों हमारा करंट यहाँ पर एवरी मोमेंट है। जैसा ऑन हो जाएगा तो हमारा अन्नो कॉन्टैक्ट है नॉर्मली ओपन, जैसा ऑन हो गया तो यहाँ से ऐसा कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पहले से करंट था, यहीं से हमारा यहाँ फ्लो हो जाएगा और हमारा A1 में कॉइल वोल्टेज मिलता रहेगा, तो हमारा ये कॉन्टैक्टर ऑन रहेगा। जिस टाइम में हमारा ये एक नंबर कॉन्टैक्टर जिस टाइम में ऑन रहेगा तो हम दूसरी कॉन्टैक्ट को जब ऑन करेंगे तो क्या है दोस्तों, ये हमारा यहीं से ये अन्नो पुश बुताम से हम एक वायर लाकर अंसी एडन ब्लॉक से लाकर हमारा A1 में हम प्रोवाइड किए हैं लाइव वायर। जैसे हमारा कॉन्टैक्टर ऑन रहेगा तो दोस्तों ऑन जैसा होगा तो हमारा अंसी कॉन्टैक्ट है, जैसा ऑन रहेगा तो हमारा यहीं से करंट डिस्कनेक्ट हो जाएगा। इसको जब हम दबाएंगे तो हमारा ये कॉन्टैक्टर ऑन नहीं होगा जी, मतलब ये इंटरलॉकिंग का वायरिंग करते हैं, ऐसे करते हैं। आई होप कि दोस्तों मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरा लेटेस्ट अपडेट आप पा सके। इस वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।